हमारे पास महिंद्रा की बुलेरो पावर प्लस आई है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये जो टायर है जाम है, ये ना आगे हिल रहा है ना पीछे रही इतना हिल रहा है। देख सकते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। अब हम इसको खोलेंगे फिर आपको दिखा देंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। हेलो दोस्तों, देख सकते हैं हमने इसका हाथ निकाल दिया है। इसमें आप इसकी प्लेट देख सकते हैं और इसका डिस्प्ले देख सकते हैं। ये आपस में दोनों चिपक चुके हैं, जिसकी वजह से टायर जाम हो चुका है। ना ही खुला, नहीं आगे चल रहा है, नहीं पीछे चल सकता है। अब तो ये दोनों ही चेंज करने पड़ेंगे। इसकी आप मोटाई देख सकते हैं, इधर कितनी घिसी हुई है और ये कितना माल बचा। अगर हम इसी को इसमें दूसरे डिस्प्ले लगाएंगे तो ये टूट जाएगा और एक्सीडेंट होने का चांस होता है। तो हम इसको दोनों को पटक देते हैं। और ये हम ये महिंद्रा का नया डिस्प्ले लाइन देख सकते हैं आप, एकदम जेन्युइन है। और हमारे ये लेदर है, ये भी महिंद्रा के हैं। हम इनको फिट करेंगे फिर आपको दिखाएंगे। देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसमें नई प्लेट और नए लेदर लगा दिए हैं। अब इसमें कोई नॉइज़ नहीं है। इसको आराम से आप घुमा सकते हैं, कितना शॉर्ट घूम रहा है।